જ્યારે આખું વિશ્વ લોકડાઉનના બંધ બારણા પાછળ સંતાઈ રહ્યું હતું અને જીવન થંભી ગયું હતું ત્યારે રસ્તા પર રઝળતા એ અબોલ જીવોનું શું થયું હશે જેમને માણસોની જેમ કોઈ આશ્રય ન હતો કોઈ ખાવા પીવાની વ્યવસ્થા ન હતી એ સમય ગાળો જ્યારે આખું માનવ જગત પોતાના અસ્તિત્વ માટે લડી રહ્યું હતું ત્યારે અમદાવાદના એક સંસ્થાએ આ મંગા જીવોનો હાથ પકડ્યો જેનું નામ છે માસૂમ ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટ આપણે રસ્તા પર ચાલતા કૂતરા બિલાડી કે ગાયને જોઈને કદાચ ધ્યાન પણ નથી આપતા પણ ક્યારે વિચાર્યું છે એમનું જીવન કેવું હોય છે કોરોના મહામારી દરમિયાન જ્યારે ચારે બાજુ ખામોશી હતી ત્યારે માસૂમ ટ્રસ્ટે હજારો ભૂખ્યા અને બીમાર પશુ પંખીઓને નવ જીવન આપ્યું આજે એમની આ સેવા માત્ર અમદાવાદ પૂરતી સીમિત નથી એમની કરુણાની ભાવના આસપાસના ગામડાઓમાં પણ ફેલાઈ રહી છે આ સંસ્થાની સૌથી મોટી તાકાત છે તેમની અરહમ એમ્બ્યુલન્સ આ એમ્બ્યુલન્સ એક સામાન્ય વાહન નથી પણ ઘાયલ પ્રાણીઓ માટે એક જીવન રેખા છે આ એમ્બ્યુલન્સ જરૂર પડે ત્યારે એક કોલ પર તરત જ પહોંચી જાય છે અને તાત્કાલિક સારવાર પૂરી પાડે છે આ એમ્બ્યુલન્સના સાયરનનો અવાજ કોઈ સામાન્ય અવાજ નથી પરંતુ કોઈ અબોલ જીવને મળેલા નવા જીવનની શરૂઆત છે આવું સાંભળીએ આ અંગે સંસ્થાના યુવાનો શું કહી રહ્યા છે व्यू नेटवर्क के दर्शकों को मासूम चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से नमस्कार हम लोग अहमदाबाद में और अहमदाबाद के आसपास के इलाकों के अंदर एनिमल वेलफेयर काम करते हैं अभी करंटली हम लोग साढ़े छः सौ डॉग्स के आसपास हम लोग आ, रोज खाना खिलाते हैं आ, हमारा पचास के आसपास हर महीने का ट्रीटमेंट होता है जिसमें हम लोग आ, ट्यूमर कैंसर बड़े बड़े रोड एक्सीडेंट्स के केसेस को हम लोग टेक केयर करते हैं हमें पूरे अहमदाबाद भर से और आसपास के एरिया सारन चिलोड़ा के एरिया से जहाँ से भी गांधीनगर के आसपास से हमें जहाँ से भी केसेस मिलते हैं हम लोग वहाँ अपनी पहुँचने की कोशिश करते हैं हमारे साथ आरम है जिन्होंने अपनी एम्बुलेंस हमें दी है हमारे साथ श्री राम चैरिटेबल ट्रस्ट है जो जिन अपने साथ मिल हम और संस्थानों के साथ मिल काम करते हैं हमारी कोशिश यही है कि जितने ज़्यादा सड़क के जानवरों की हम सेवा कर सकें उतना हम कर पाएँ अभी आज हम लोग निकले हैं देगाम की तरफ जहाँ पे हम सब मिलके हम कुछ चार पांच लोग मासूम सड़क से और बाकी सब मिल के यहाँ पर एम्बुलेंस के साथ आए हैं जहाँ हम आज कोशिश कर रहे हैं कि 50 एक ट्रीटमेंट कर पाए ऑन रोड जितने हमसे हो पाते हैं हमें ऐसे कुछ केसेस आज मिल रहे हैं जिनका रोड पर ट्रीटमेंट नहीं हो पाएगा उनको हम यहाँ से लेके जाएंगे अहमदाबाद वहाँ भर्ती करेंगे हमारे सारे ट्रीटमेंट जो हैं वो मोस्टली प्राइवेट हॉस्पिटल्स में होते हैं जहाँ अफोर्ड नहीं कर पाते हैं जिन चीज़ों को वहाँ हमें लोग मदद करते हैं उन सारे खर्चों को भरने के लिए आप सबसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर आपके पास जो भी संसाधन है हमें देने के लिए इन जानवरों के लिए आप वो दे सकते हैं हमें आप खाने में मदद कर सकते हैं हमें आप गाड़ी के लिए डॉक्टर गाड़ी के लिए ड्राइवर डॉग कैचर्स का सपोर्ट दे सकते हैं हमें मेडिकल बिल्स में हमें सपोर्ट कर सकते हैं मासूम ट्रस्ट अपनी पूरी ताकत लगा के सब जगह के सारे जानवरों के साथ मिलकर काम करना चाहता है हम चाहते हैं कि ये समाज के अंदर जितने भी जानवर हैं जो लोग हैं वो साथ में रहें हमारा एक बहुत बड़ा पहल है इनकी मेडिकल नीड्स के अलावा इनकी इमोशनल नीड्स को भी पूरा करना हमारा कर्तव्य बनता है जहाँ हमारी एक और टीम है जो ये कोशिश करती है कि किस तरीके से हमारे बीच में रहने वाले इंसान जिनको कुछ कुत्ते पसंद नहीं आते कुछ जानवर पसंद नहीं आते हम सब मिलके उनसे मिलें उनसे बात करें और इन जानवरों को हंसने खेलने का एक मौका दें हम हमारे शास्त्रों में लिखा है कि हम एक रोटी कुत्ते की बना के उसको दें उसके साथ हम ये भी चाहते हैं कि उसे दो मिनट दे उसे प्यार भी कर दें अगर उसके सर पे हाथ रख देंगे उसे बहुत मज़ा आएगा वो आपका वफ़ादारी करेगा आजीवन ऐसे और तरीके हैं जहाँ उनके साथ मिलने जुलने का मौका है हमने उन्हीं की जगह तो ली है उन्हीं की जगह पर तो हमने घर बनाए हैं जहाँ हम रहते हैं बड़े बड़े आकलों में हम उसी जगह के साथ अपना जीवन उनके साथ रह के कैसे बताएं हमें उस पर कोशिश करनी काम करने की जहाँ मेडिकल रिक्रूटमेंट की जरूरत मेडिकल ट्रीटमेंट्स की ज़रूरत है हम वो सब पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं आज अभी तक दिन भर के समय में हम लोग 20-22 के आसपास ट्रीटमेंट्स कर चुके हैं अभी हमारी कोशिश है कि जो जितना बचा हुआ दिन हमारे पास है हम 20-25 और जितने कर पाए वहाँ कर पाएँ हमें यहाँ आसपास के गांव के लोगों से हमें बहुत सपोर्ट मिल रहा है वो लोग और केसेस जितने हमें बताए गए थे उससे ज़्यादा केसेस के बारे में बता रहे हैं यहाँ बहुत ट्रीटमेंट की ज़रूरत है जितना हम पहुँच पा रहे हैं वहाँ पहुँच कर मदद कर रहे हैं मेरे साथ विवेक भाई हैं, मेरे साथ दर्शिता है मेरे साथ, साथ आयुषी है मेरे साथ विकास भाई है वेदांत भाई, भाई, भाई वेदांत भाई।, भाई।, भाई हम सब मिलके आज निकले हैं देगाम की तरफ और ये जीआईडीसी के चक्कर पूरा लगा के फिर इसी रूट से हम जितने डॉक्टर्स को एडमिट करना है उनको लेते हुए जाएंगे हमारा आज का निष्कर्ष निकलता है कि आ, अगर आप अपनी तरफ से कोई भी सेवा दे सकते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे ट्रस्ट का पेज मिलेगा उसे फॉलो करें आपको कहीं भी कोई डॉग एनिमल स्ट्रीट एनिमल मिलता है जिसको हेल्प की ज़रूरत है आप उसको हमारे पेज पे जाके हमें सिर्फ मैसेज में उसका फ़ोटो वीडियो डाल दें हमारी टीम से कोई ना कोई वहाँ पहुँचेगा या हम किसी और की मदद के साथ મોજ મજા કરતા હોય છે ત્યારે આ યુવાનો ગામડાઓમાં ફરીને ઘાયલ પ્રાણીઓને બચાવે છે એમની સારવાર કરે છે દરરોજ છસો જેટલા ડોગ્સની સારવાર કરવાનો આંકડો ખરેખર અવિશ્વસનીય છે शू ते विचारी सको कि आ के मोटू सराहनीय कार्य छे है जाओ शू कही रहा छे। सो so, ये ड्राइव के साथ साथ हमें जो एक्सपीरियंस हुआ है हम ड्राइव के साथ साथ गांव के लोगों के साथ मिल रहे हैं और ट्राई कर रहे हैं कि हम उसको एक एजुकेट करें अवेयरनेस फैलाएं कि मोस्टली हमें स्किन डिसीज मैगेट वाले डॉक्टर मिलते हैं तो उनकी वो ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं अगर आपको ऐसा डॉग मिलता है तो आप कोई भी संस्था का फ़ोन नंबर फाइंड कीजिए उनको कॉल कीजिए उनको एक लोकेशन भेजिए आप सभी व्हाट्सअप इंटरनेट यूज़ करते हैं किसी की हेल्प लेके वो लोकेशन आप भेजिए एक फ़ोन नंबर शेयर कर दीजिए और डॉग का वीडियो और फोटो शेयर कर दिए ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि कोई भी टीम आपको वहाँ आपकी हेल्प कर सकती है क्योंकि जब टीम आती है डॉग को आइडेंटिफाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो बेटर है कि आप इस तरह से करें और उसके साथ साथ अवेयरनेस हम लोग ये फैला रहे हैं कि कैसे डॉग्स को आप फीड कर सकते है, कैसे उनकी वो जरा भी अग्रेसिव नहीं होता है अगर हम उनके साथ प्यार से रहते हैं तो।, तो ये अवेयरनेस फैलाने का काम भी हम साथ साथ कर रहे हैं आ युवा नौमात्र प्राणियों शारीरिक मदद नहीं करता परंतु इम भावनात्मक रीते हैं उनाडानी गर्मी में पानी ना कुंडा भरवा थी लई ने सियाडा मा ठंडी थी बचावा माटे नी व्यवस्था दरेक सीजन मा तेओ आ मूंगा जीवो नु ध्यान राखे छे आ मात्र सेवा नथी परंतु एक निस्वार्थ प्रेम छे आओ तेमना पासे थी सांभळीए आ निस्वार्थ प्रेम नी सफर विशे यू नेटवर्क के दर्शकों को मासूम चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से बहुत बहुत हम ऐसे बीतता है कि हम लोग हर रोज साढ़े छः सौ कुत्तों को अहमदाबाद में हम लोग हर महीने पचास के आसपास ऑपरेशन कर पाते हैं जिसमें कैंसर ट्यूमर मैगेट्स बड़ी ट्रीटमेंट्स आती हैं रोड एक्सीडेंट्स के पेशेंट्स आते हैं हमारे पास सभी तरह के स्ट्रीट एनिमल्स के हम लोग सेवा करने का काम करते हैं हम लोग अरहम के साथ और हम लोग श्री राम चैरिटेबल ट्रस्ट के साथ मिलकर अभी देहगाम के अंदर एक ऑपरेशन कर रहे हैं जहाँ पे हम लोग जितने हमें डॉग्स का बताया गया था हम वहाँ सब जा जा के उनके ट्रीटमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं हमें यहाँ पे रोड एक्सीडेंट के पेशेंट्स मिले हमें यहाँ पे डॉग बाइट्स में इंजरी मिली है गर्दन पे किसी डॉग के ऊपर आपको भी स्क्रीन पे बीच में क्लिप्स दिख रहे होंगे यहाँ पे हमने अलग अलग जगहों पे जाके आ, जो डॉग्स हैं उनके लिए हमने खाने का व्यवस्था सेटअप करने की कोशिश करी है जो लोकल लोग यहाँ गाँव के आसपास है उनकी तरफ से हमें सपोर्ट मिला हम अभी कोशिश कर रहे हैं कि आज के दिन में अभी तक हम लोग कुछ बीस के आसपास डॉग्स का टेक केयर कर चुके हैं ट्रीटमेंट दे चुके हैं जिनको रोकेट करना उनके लिए व्यवस्था कर चुके हैं अभी हम दिन बाकी अभी हमारे पास आधा हम कोशिश कर रहे हैं कि हम और 20 से 30 डॉग्स का ट्रीटमेंट कर दें जितने भी लोगों तक तो ये वीडियो पहुंच रहा है वो कोशिश करें कि मासूम चैरिटेबल ट्रस्ट को पेज पे जाके अगर आपको कोई भी डॉग कैट स्ट्रीट एनिमल इंजर्ड मिलता है आप उसका फोटो वीडियो वहाँ टैग कर दें हमारी टीम से या हम आपस में मिल बाकी संस्थानों के साथ मिल इसकी ट्रीटमेंट की व्यवस्था करने की पूरी कोशिश करेंगे धन्यवाद માસુમ ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટનું સપનું છે કે વધુમાં વધુ લોકો જીવ કાર્ય સાથે જોડાય તેઓ સમાજમાં જાગૃતિ ફેલાવવા માટે એજ્યુકેશનલ પ્રોગ્રામ્સ પણ ચલાવી રહ્યા છે જેથી દરેકના મનમાં પ્રાણીઓ પ્રત્યે દયા અને કરુણાની ભાવના જાગે આ સંસ્થા આપણને એ પ્રેરણા આપે છે કે જો આપણે ઈચ્છીએ તો આપણા જીવનમાં પણ બદલાવ લાવી શકીએ છીએ જરૂરી નથી કે આપણે આ ટ્રસ્ટ સાથે જોડાઈએ પણ જો આપણે રસ્તા પર ભૂખ્યા પ્રાણીઓને જોઈએ તો એમને ખાવાનું આપી શકીએ જો કોઈ ઘાયલ પ્રાણીઓને જોઈએ તો મદદ માટે સંસ્થાનો સંપર્ક કરી શકીએ કારણ કે માનવતા માત્ર માણસો માટે નથી હોતી દરેક જીવ માટે હોય છે આપણે આ સંસ્થાને ફંડ ડોનેટ કરીને વોલેન્ટિયર બનીને કે માત્ર એમની વાત બીજા સુધી પહોંચાડીને પણ મહાન કાર્યમાં ભાગીદાર બની શકીએ છીએ કારણ કે જ્યારે આપણે કોઈ અબોલ જીવને મદદ કરીએ છીએ ત્યારે આપણે માત્ર એક જીવને જીવન નથી આપતા પણ આપણી અંદર રહેલી માનવતાને પણ જીવંત રાખીએ છીએ